हेलो दोस्तों, SK इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास एक क्रिएटिव का होम थिएटर आया है रिपेयर होने के लिए, जो कि यहाँ पे दोस्तों आप मॉडल नंबर देख सकते हैं, क्रिएटिव A335। और दोस्तों ये क्या होता है, इसमें दो स्पीकर चलते हैं। जो इसमें इंटरनल स्पीकर होता है ना, कंट्रोलर सिस्टम होता है इसका वॉल्यूम वगैरह का, वो एक स्पीकर से ही होता है। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ से ये ऑन होता है और यहाँ से ये ऑफ हो जाता है, ठीक है। और इसमें एक जैसे आपका माउस का कनेक्टर लगता था ना, देखिए मैं अभी दिखाता हूँ। यहाँ पे इस तरह का एक कनेक्टर लगता है इसमें, ये। और ये कनेक्टर दोस्तों हमारा यहाँ पे लग जाता है, आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये यहाँ पे जो कनेक्टर दे रखा है, ये इस तरह से हमारा यहाँ पे लग जाएगा। ये हमारा यहाँ लग गया, ये देख सकते हैं एकदम फिक्स आ गया है, कोई दिक्कत नहीं है। इस तरह से हटा लेना है, उसी तरह से आपको दोस्तों लगा लेना है, तो यहाँ पे लग जाता है। अब इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, जो हमारी ऑडियो है वो नहीं आ पा रही है, ठीक है ना। मैं अभी आपको दिखाता हूँ। कस्टमर कहना है कि सर इसमें ऑडियो नहीं आ रही, मतलब इसमें सॉन्ग वगैरह हम चला रहे हैं तो वो नहीं चल रहा। ये देखिए, ये देख सकते हैं फुल है यहाँ पे साउंड। और ये देखिए, ये देखिए कोई साउंड नहीं आ रहा। जैसे ऑन करने के बाद दोस्तों बेस में से भी एक बार आवाज़ आती है ना, वो भी नहीं आ रही इसके अंदर। ये देखिए, ठीक है ना। और यहाँ पे जो है पावर बिल्कुल कंटिन्यूस है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, हम एक स्पीकर लगाते हैं इसमें, जो आउटपुट का होता है। हम इसका स्पीकर को यहाँ पे लगा दिए, ये देखिए ये स्पीकर लग गया, ठीक है। अब ये जो है यहाँ पे, यहाँ भी देखिए कोई साउंड नहीं आ रहा। तो और देखिए दोस्तों, वॉल्यूम भी फुल बढ़ा रखी है, आप देख सकते हैं फुल है, ठीक है ना। तो दोस्तों इस बोर्ड के अंदर ही प्रॉब्लम है कुछ। चलिए इसे दोस्तों अभी खोल के देखते हैं कि इसके अंदर क्या दिक्कत आई है। तो यहाँ पे जल्दी से इसके चारों पेज खोलते हैं। मोस्टली जो क्रिएटिव के दोस्तों हमारे सेट रहते हैं, उनके अंदर क्या होता है, सारा सिस्टम एक ही आईसी से होता है और ये बिना कंट्रोलर के चल भी नहीं पाता। इसे बाईपास करने का तरीका है, देखेंगे अभी। तो यहाँ पे दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं, ये सारा सिस्टम है इसका। एक यहाँ पे अंदर ट्रांसफार्मर लगा हुआ है 012 का, आप देख सकते हैं। ये ट्रांसफार्मर है, 012 के तार आए हुए हैं। एक कंडेंसर है जो कि 25 वोल्ट 3300 mF का है। और एक यहाँ पे आईसी लगी हुई है। आईसी का नंबर है यहाँ पे, आप दिखाइए सर, 4860। ये देख सकते हैं BT 4860। तो दोस्तों BT 4860 की हमें पिन आउट देखनी पड़ेगी, कैसे है पहले मैं आपको पिन आउट्स दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैं आपको पहले पिन आउट दिखाता हूँ। BT 4560, तो BT 4560 आईसी पिन आउट। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे आ गई है 4560 की, लेकिन यहाँ पे फिलहाल अभी कोई भी पिन आउट्स नहीं आई है, आप देख सकते हैं। ये देखिए आईसी हमने डाली है BT 4560, देखिए, लेकिन कोई भी यहाँ पे हमारे यहाँ पे वो नहीं आई है फोटो जो हमारी आनी चाहिए थी। ये देख सकते हैं कोई भी नहीं है। तो चलिए एक बार दोस्तों इसका रीड करते हैं। नीचे नंबर भी एक दिया हुआ है 1307S। वैसे यही है इसका, BT 4860 है दोस्तों, 4860, सॉरी, BT 4860 आईसी पिन आउट आ गया। तो यहाँ पे दोस्तों इसकी इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग पिन देखेंगे कौन सी है। तो यहाँ पे इसका दोस्तों सिस्टम दिया हुआ है, लेकिन ये नहीं है, ये आईसी है, वो देख सकते हैं, ये वाली आईसी है। और इसकी जो पिंस डिटेल है वो देखेंगे अभी, क्या डिटेल है इसकी। यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये देखिए 4730 भी लग जाती है इसकी जगह, लेकिन प्रॉपर हम 4560 वाले ही देखेंगे, वही 4860 वाला, सॉरी। अभी देखते हैं, डिटेल निकालने में दोस्तों समय लगता है, निकल जाएगी, पर कोई बात नहीं है, अभी निकालेंगे दोस्तों। 4840 वाली आ रही है, और इसके अंदर है दोस्तों हमारी 4860 भी। तो दोस्तों इसकी हमें डेटा शीट अभी नहीं मिली है, तो अभी हम दोस्तों इसकी डेटा शीट देखते हैं और आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जो BT 4860B जो आईसी है, इसकी हमें पूरी डिटेल मिल चुकी है। आप देख सकते हैं, सबसे पहले हमें ऐसी कंडीशन में क्या है, पिन टोटल इसकी जो पिन है 15 पिन है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 7 पिन जो है स्टैंड बाय की है। ग्राउंड से स्टैंड बाय पे सबसे पहले वोल्टेज चेक करनी पड़ेगी कि जो आईसी है भाई दोस्तों ऑन हो भी रही है, नहीं हो रही है, ठीक है ना। और फिर देखनी है हमें दोस्तों इसकी VCC वोल्टेज, यानी कि दोस्तों पिन नंबर 3 पे पावर सप्लाई कितनी आ रही है। चलिए दोस्तों पहले यहाँ पे VCC वोल्टेज देखेंगे कि आईसी को एक्टिवेट करने वाली वोल्टेज आ भी रही है कि नहीं आ रही है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, पहले मल्टीमीटर को भी देखिए, ये देखिए
पिन नंबर 3 और ग्राउंड। तो हमने एक पिन यहाँ पे ग्राउंड कर ली है, ये देख सकते हैं। और यहाँ से देख सकते हैं आप, ये पिने हैं, एक शुरू में है, एक उसके पीछे है, फिर यहाँ पे आगे की तरफ 3 नंबर है। तो इसकी पिन नंबर 3 पे आप देख सकते हैं 12 वोल्ट बिल्कुल प्रॉपर है, कोई दिक्कत नहीं। आप देखिए पास से देखिए, पर सर पास से दिखाइए, हम कहाँ पे चेक कर रहे हैं, देखिए पिन नंबर 3 यहीं पे है, ठीक है ना, बिल्कुल 12 वोल्ट बिल्कुल करेक्ट आ रही है। अब इसकी दोस्तों स्टैंड बाय वोल्टेज देखनी है, तो स्टैंड बाय के लिए कहाँ पे है दोस्तों, देखिए ये देखिए यहाँ पे आपको मैं दिखा देना चाहता हूँ, 7 नंबर पिन स्टैंड बाय है, ठीक है ना। स्टैंड बाय मतलब ये इनपुट पावर सप्लाई, बस सिर्फ इसे ऑन करने के लिए जो टिकर वोल्टेज मिलती है 2 से 2.5 वोल्टेज वो देखेंगे। तो यहाँ पे इस पिने गिनेंगे टोटली 1 2 3 4 5 6 7 पिन है, ये बाहर जो निकल रही है ये वाली। तो 2.5 वोल्टेज एक डॉट जो आती है वो सही आ रही है, मतलब किसी में 1.5 मिलती है, किसी में 2 मिलती है, तो वो हमारी कंप्लीट है वोल्टेज, ठीक है ना। यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो स्टैंड बाय वोल्टेज भी ठीक है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको देखना है कि जो इसमें ये लगा हुआ है ना सबवूफर, यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो ये देखिए आउट 3 और आउट 4, ठीक है ना, 14 नंबर और 15 नंबर पे यहाँ पे आउटपुट है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये अंदर सबवूफर के तार गए हुए हैं, ये देख सकते हैं आप, ये देखिए दोस्तों। अब हमने ये पता लगा लिया कि इसकी आउटपुट पिन है अभी फिलहाल जो है 14-15 पिन है, और इसमें दोस्तों टोटली जो आईसी के अंदर पिन है वो 15 है। तो हमारी इधर से काउंट होती है और इधर पे खत्म हो जाती है। तो अब हम देखेंगे दोस्तों इधर की तरफ की जो 2 पिन है वो कहाँ जा रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो लास्ट की पिन है, ये हमारा ट्रैक कहाँ गया, ये हमारा जाते हुए दोस्तों यहाँ पे ट्रैक आ गया, ठीक है। और ये ट्रैक कहाँ पे चला गया दोस्तों हमारे, मतलब ये तार ये देखिए सबवूफर के अंदर जा रहे हैं, ठीक है। अब हमारा दोस्तों इससे ये पता लग गया कि ये इसकी आउटपुट है। अब देखिए हमें इसकी जो आउटपुट 4 और आउटपुट 3 है, इसकी इनपुट देखनी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं 11 नंबर और 12 नंबर पिन है, इनपुट 4 इनपुट 3। तो अब हमें क्या करना है, सप्लाई दे करके इस पे इस तरह से मतलब कोई भी एक ब्लेड लगा के देखना है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं, ये 2 लास्ट के तार छोड़ देंगे, तो यहाँ पे इधर से आ जाते हैं हम, ठीक है ना। यहाँ पे सप्लाई का कनेक्शन भी दे देते हैं, ये देख सकते हैं, ये इधर से आ गए हम, ठीक है। अभी सिस्टम ऑन है, मैं अभी आपको दिखा देना चाहता हूँ, ये देख सकते हैं, ये देखिए सिस्टम ऑन है, ठीक है ना, सिस्टम ऑन है। अब यहाँ पे बेस का सबवूफर को भी चेक कर लेते हैं, देखिए क्या कंडीशन है उसकी। ये देखिए देखो 0 ohms आ रहे हैं उसका, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर दोस्तों यहाँ पे आईसी पे भी सर्किट चला हुआ है। अब यहाँ पे करेंगे क्या दोस्तों, ये देख सकते हैं पिन नंबर 14 है, पिन नंबर 15 है, और इसकी यहाँ पे क्या बताया था हमने, 11 और 12, 13 14 15। तो यहाँ पे देखिए हाथ लगा के देख रहे हैं, तो दोस्तों कोई भी यहाँ पे साउंड नहीं आ रहा। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसकी दोस्तों जो है ना हमारी आईसी खराब हो चुकी है, इसकी साउंड आईसी दोस्तों ये खराब हो चुकी है, इस वजह से दिक्कत आ रही है। क्योंकि स्टैंड बाय की वोल्टेज आ रही है, इस पे मेन पावर सप्लाई की वोल्टेज भी आ रही है, लेकिन आउटपुट पे कोई भी नॉइस वगैरह भी नहीं आ रही, ना कोई साउंड आ रहा, और जबकि इनपुट पे हाथ लगाने पे देखिए कोई मतलब नहीं है। तो इसकी जो आईसी है दोस्तों वो डालनी पड़ेगी। अगर आईसी मिल जाती है तो दोस्तों हम आईसी डाल देंगे ये वाली, ठीक है ना, ये वाली जो आप देख सकते हैं आईसी डाल देंगे अगर मिल गई तो। वरना इसके अंदर दोस्तों कोई ऐसा कार्ड लगाना होगा जो 12 वोल्ट को सपोर्ट करता हो। और स्पीकर की रिक्वायरमेंट क्या है दोस्तों, वहाँ पे 4 ohms का हमारा 20 वाट का स्पीकर है, और हमारे 10-10 वाट के ये स्पीकर हैं। तो यानी कि एक तरह से कहते हैं 40 वाट का हमें एक ऐसा सिस्टम चाहिए जो हमारा 2.1 हो, 40 वाट का 2.1 और दोस्तों 12 वोल्ट का। तो हम वो सर्च करेंगे और वो बोर्ड इसके अंदर लगाएंगे, और जब आपको फाइनली दिखाएंगे तो मुझे आप दोस्तों सजेशन करें, कमेंट करें कि इसमें मैं कौन सा बोर्ड लगाऊं जो कि बिल्कुल परफेक्टली चले। अगर दोस्तों इसकी आईसी नहीं मिलती, वैसे हम ट्राई करेंगे मार्केट में कि आईसी मिल जाए, क्योंकि दोस्तों मैंने चेक करने का आपको प्रॉपर तरीका बता दिया कि इसका चेक करने का प्रॉपर तरीका क्या है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट में जरूर बता देना, और लाइक जरूर कर देना, और आपको पार्ट 2 लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जल्दी। थैंक यू।